गाइस हम लोगों का इंडिया में आज भी अगर कोई नया टू व्हीलर खरीदने जाता है तो सबसे पहले उस बाइक का प्राइस और दूसरा है उस बाइक का माइलेज। इन दोनों चीज़ों पे सबसे ज़्यादा फोकस करते हैं और उसके बाद गाड़ी का लुक, गाड़ी का साउंड एंड अदर्स फीचर्स के बारे में सोचते हैं। जब मैंने भी इस बाइक को पहली बार खरीदने गया था तो मैंने बहुत सारा वीडियो देखा, बहुत सारा रिव्यू देखा बाइक का, मुझे अच्छा ही लगा। लेकिन उस दिन से लेके आज तक मेरे को बाइक खरीदे हुए करीब 1 साल हो गया है। 1 साल से लेके आज तक मैंने इस बाइक का एक्चुअल जो रॉ साउंड है उस साउंड के बारे में ज़्यादा किसी को बोलते हुए नहीं देखा। मैंने जो कोई भी साउंड का वीडियो देखा था सभी साउंड का वीडियो में मतलब शॉर्ट्स अपलोड करता था, छोटा छोटा वीडियो साउंड का अपलोड करता था, लेकिन फुल अच्छे से डिटेल जो बाइक का साउंड है रिव्यू ऐसा कोई अपलोड ज़्यादा करता नहीं था। और जितने भी सारे 125 सीसी का बाइक है ना गाइस, उन सभी बाइक में से इस बाइक का साउंड मुझे थोड़ा सा अलग लगा। सो गाइस आज मैं उसी फीचर्स के बारे में थोड़ा सा बात करूँगा। सो गाइस वेलकम बैक टू द चैनल एवरीवन, आई होप यू डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। सो गाइस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा इस बाइक का रॉ एग्जॉस्ट नोट जो है वो आप लोगों को सुना देता हूँ। तो गाइस अभी के टाइम में सभी बाइक में सेल्फ स्टार्ट आता है, लेकिन लगभग कुछ बाइक में किक स्टार्ट आता है। सो इस बाइक का जो सेल्फ स्टार्ट है वो थोड़ा सा अलग है। इसमें सेल्फ नहीं है, इसमें नॉर्मली इलेक्ट्रिक स्टार्ट दिया गया है। जब इस बाइक को स्टार्ट करोगे ये बाइक एकदम साइलेंटली स्टार्ट होगा, आपको सेल्फ का कोई भी साउंड नहीं आएगा। ये पहला। दूसरा, आप लाइन में 4 to 125 सीसी का बाइक को खड़ा कर दो, उसके बगल में होंडा की SP 125 बाइक को, देन एक बार देखिए कि और चारों बाइक का साउंड आपको लगभग एक जैसा ही मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस आपको होंडा SP 125 में मिलेगा। बजाज का बोलिए, TVS राइडर का बोलिए, उन सभी बाइकों का साउंड अच्छा है, लेकिन इस बाइक का मुझे यही चीज़ अच्छा लगता है, एकदम स्लो साउंड है, बहुत कम साउंड है, जो मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप अगर किसी क्राउडी एरिया में इस बाइक को स्टार्ट करके खड़ा कर दोगे ना तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये बाइक चालू है। इस बाइक का साउंड एकदम कम है और ये चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगता है। आज तक मैंने किसी को भी इस बारे में बात करते हुए नहीं देखा। ये तो इस बाइक का एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही यूनिक फीचर्स है, इसके बारे में तो सबको बताना ही चाहिए ना। सो गाइस इस वीडियो में मैं इसी के बारे में आप लोगों को बताना चाहता था। तो गाइस मुझे आज के लिए और कुछ ज़्यादा बोलना नहीं था। सो अगर आप लोगों के पास भी होंडा SP 125 है, आप लोगों को इसका साउंड कैसा लगता है मुझे कमेंट में बताइए।